life. Shakuntala Devi, she is personal numerologist, film stars and highly distinguished people considered by millions as the avatar of goddess Saraswati. Find out answers about your business and personal life, career, love, marriage and health. आप दोनों यानी मिस गजल और मिस्टर जबरान आपस में शादी कर लें। बिल्कुल नहीं हो सकती दादू। एक तो मैं ऑफिस से थकी आ रही हूँ, उनके चटखारे के लिए खाने बनाओ, उस पर भी उनको तसल्ली नहीं होती। तुमसे हजार मर्तबा कहा है कि जिस दिन तुम बहू को बेटी समझने लगोगी सारे मसले हल। कभी कभी जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है, बहुत अकेला महसूस करती हूँ मैं। आदमी खत्म हो जाए तो उसके पैसे भी उसके साथ खत्म नहीं हो जाते? नहीं बेटा, खत्म होने वाले से मोहब्बत करने का सबूत नहीं मिला है कि उनके पैसों का एहतराम कैसे। मैं भी देखती हूँ तुम कैसे भी जोर पे कब्जा करते हो। तुम कोई कहता तारिया तो पूछ क्यों ना मैं पूछा अपने सितारिया नु इना दा हाल चाल इना दी कहानी इना दी ही जुबान। मम नु कहना मम असि आ ले सकते हैं? नहीं आ ले सकते हैं? नहीं मम प्लीज ले सकते जा दफा हो जा। मैं तो कहना मेनू माड़े मैं तो कहना बन जा रिश्तेदार समा वधिया गाह भी बातां बदे अमी फुमी गायकी नाल भी बदे कई कहंदे कि भाई गायकी मेरे सब कुछ नहीं गायकी है। माय पैशन स्टार्टेड फ्रॉम राइटिंग बट एसेंशियली आई एम अ रैपर सो इट्स लाइक आई टर्न्ड माय पोएम्स इनटू वर्सेस। यू नो व्हाट आई लव कुकिंग। Sounds more Indian to me. And okay, so yeah. What can I call you? Chala? Chala. We're not wrestling, brother. Ek marangi. Apne sitare on Venus TV channel 805. Tamarind Leaf Restaurant Bar and Grill, Audrey Lester. Delicious contemporary authentic cuisine, Punjabi, Indo-Chinese and South Indian. We also specialize in outdoor catering. Tamarind Leaf Restaurant Bar and Grill, your one stop for Asian weddings, parties and corporate events. Tamarind Leaf Restaurant Bar and Grill, 47 London Road, Audrey. Call Lester 0116-271-7109. Tickets2.com, our world revolves around you. Book your complete holiday and flights with our travel experts. Incredible India, the glory of Pakistan, the jewel of Dubai, the Far East, USA and many more destinations. Our 24/7 helpline means we can be there for you all the time. Book online at cheapest2.com. Ask about our free pickup service in India or visit cheapest2.com. Cheapest2.com, the cheapest way to travel. Here's something you may not know. When you brush, you only clean about 30% of your tooth. Why? Because almost 70% is below the gum line. And if the gum seal isn't tight, bacteria can cause damage below. That's why we created new AcroFresh Ultimate. Its molecular complex not only strengthens the tooth above, it kills bacteria, helping to keep the gum seal tight, protecting the tooth below. For whole tooth protection for your whole family. New AcroFresh Ultimate. क्या आपके साथ आपके काम पर कोई हादसा हुआ है? स्लिप या ट्रिप या सड़क पर कोई दुर्घटना? ऐसे हादसों से दर्द या परेशानी हो सकती है। ऐसे वक्त मुआवजे की रकम आपके काम आ सकती है। आपको ऐसे वकील की जरूरत है जो आपका मुआवजा आसान करे और मुआवजे की सारी रकम आपको दे। नवीन सॉलिसिटर्स पर फोन कीजिए 0800-111-881। नवीन सॉलिसिटर्स के पास 150 से भी ज्यादा का साफ जो आपसे आपकी भाषा में बात कर सकते। ये इनका वादा 0800-111-889। सुन चूड़ियों की खन खन ए दोस्त मेरे बेसन, गर्मा गर्म पकौड़े खस्ता खस्ता भजिया, उनको बहुत भाता है। प्यार से तल के हल्के हल्के खुश होता मेरा मन। Yeah.
With GT Mobile, you can now call India, Pakistan and Bangladesh landlines for only 1p a minute. Plus, you get 500 free minutes and texts from GT Mobile to GT Mobile or to Leica Mobile whenever you top up with £20. Get your free SIM today at gtmobile.co.uk or call us on 020-7132-0303. GT Mobile. Pay less. Talk more. यहाँ पे ब्रेक में जो बातें हुई वो तो आप नहीं सुन सके, लेकिन वो बड़ी दिलचस्प बातें थी लेडीज ने, अब इनको लेडीज कहता हूँ, इन्होंने बड़े अच्छे अच्छे अपने व्यूज एक्सचेंज किए मेकअप के बारे में, फैशन के बारे में, वो तो आपने मिस कर दिए, लेकिन कुछ कोशिश करते हैं कि आप हमें ऑन एयर भी बता दें। आप में से मेकअप कौन अच्छा करता है? इनका नाम है इकरा बिलाल और इन्होंने ज़हरा इमाम और मेरा मेकअप किया है और अपना भी किया और अपना भी किया है। आपका नहीं किया? I did mine myself. ये भी एक बड़ा आर्ट होता है। हाँ, लेकिन अच्छा किया, इट मैचेस। अगर डॉक्टर नहीं बन पाए तो ब्यूटीशियन बन जाओगे? ब्यूटीशियन बन जाएंगे। ठीक है। आपने अपनी पहली ईद कैसे मनाई थी? जब मैं बहुत छोटी थी, पहली जो आपको याद हो, जो मुझे याद हो, यानी कि पहले जब आप पहली के फर्स्ट ईद इन योर लाइफ, जो आपको अच्छी तरह याद, मुझे जो अच्छी तरह याद है, मैं आई वाज 8 इयर्स ओल्ड और मेरे कान छिदाए गए थे ईद की रात पे। अच्छा। पता नहीं अचानक मेरे अंदर वो आ गया कि हाँ मैं छिदा रही हूँ, बस दैट्स इट, बिकॉज वी वर गोइंग पास्ट अ स्टॉल जहाँ पे इंसान जो था वो हमारे कान, मतलब लोगों के कान छीद रहा था, तो और वहां पे साथ में इयरिंग्स भी, मतलब ही वाज सेलिंग इट, तो मुझे देखते ही हुआ कि काश मैं भी पहन सकती होती, तो फिर मैंने कहा बस कर रही हूँ, तो उसने तो वो भी नहीं, मतलब आई मीन इट हर्ट अ लॉट, उसने कोई पाकिस्तान में इट्स वेरी नीडल और बाद में यू स्टार्ट ब्लीडिंग एंड देन यू लाइक मैंने क्यों कान छिदाए, बट लुकिंग बैक नहीं, अब तो वहाँ पे भी बड़े ठीक हो जाते हैं। हाँ, अब तो वहाँ ठीक हो जाते हैं, ऑफ कोर्स आई एम श्योर होते हैं। और बाद में मेहंदी वाजंट डन ऑन कोन्स, वहाँ पे कोई स्टैम्प जैसी चीज थी जो वो उसके ऊपर पैटर्न होता है, दे लाइक प्रेस इट ऑन अ डाई ऑफ सम सॉर्ट और फिर वो आपके हाथ पे लगा देते हैं एंड विद इन 2 seconds यू आर डन। ओके, या वो आपको याद आता है? वो मुझे ही याद है, क्योंकि मुझे बहुत दर्द हो रहा था। आपको? मुझे याद है, मैं शायद 7 साल की थी, हम एक हॉल पे गए थे, मैं उस वक्त आयरलैंड में रहती थी, डबलिन में, और बहुत बड़ी कम्युनिटी थी और हॉल पे थे और बहुत ज्यादा खाना था, अगेन मुझे याद है, और वो कोई है ना मेहंदी वाली थी जो सारी लड़कियां की मेहंदी कर रही थी। तो कपड़े नहीं याद आपको, अपने ड्रेस कैसे लिए? मुझे लगता मैंने सलवार कमीज पहनी थी। अमीना, आपको अपनी पहली ईद, you remember your first Eid? I don't remember my first Eid, but I remember when we were little, my eldest sister used to put mehndi on us, and she's very good at doing mehndi, so we would be very excited the night before. She would put mehndi on our hands and sometimes on our feet and on our arms as well. So I remember, that's what I remember from my childhood mainly. Zara, aapko apni pehli Eid yaad hai? Pehli Eid yaad nahi hai, magar jo ek Eid yaad hai wo mere khayal se tab hum, मैं कोई 4-5 साल की होंगी और चांद रात पे मेरे अम्मी अब्बू ने हमारे लिए फ्रॉक्स ली थी और बहुत फ्लफी तब जमाने में फैशन था, यू नो, फवारा सर से निकल रहा होता था